ओडिशार पाणीपाग को नहीं आसुछि वर्तमान बड़ अपडेट 24 रु पुणी आसुछि वर्षा सतर्क करुछि पाणीपाग विभाग। ए सबु जिला पाई रहिछि रेड अलर्ट। तेबे आसंतु नजर पकाइबा संपूर्ण अपडेट उपर ता पूर्व हम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुवा बेल आइकन टिकु प्रेस करि नंतो। 3 दिनर लगाण वर्षा परे ओडिशावासी को गोटे दिन पई आश्वस्ति मिलिछि। वर्षा जोगु राज्यर विभिन्न स्थान में थंडार परिमाण मध्य वृद्धि पाई। एहारी भितर पाणीपाग विभाग पुणी एक वर्षा नहीं पूर्वानुमान कर साराणी। आसंता 24 तारिख राज्य में पुणी वर्षा होबार संभावना रही पाणीपाग विभाग। डिसेम्बर 24 और 25 तारिख में वर्षा होगा नहीं सूचना मिली। वर्षा सह राज्यर किछि स्थान में घन कुहुड़ी आसियो बोली पूर्वानुमान करिछि। ओडिशार विभिन्न स्थान घन कुहुड़ीर प्रभाव में रही पारे। 24 तारिख में कुहुड़ी और वर्षा आसवा नहीं पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। तेबे एही 2 दिन 7टी जिल्ला रे हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा हेबा नै आशंका करा जाउछि। गंजाम गजपति रायगड़ आदि स्थान रे वर्षार परिमाण अधिक होई पारे। सेहिपरि 9टी जिल्ला रे मध्यम धरणर वर्षा हेबार पूर्वानुमान करा जाइछि। एही तालिका रे बालेश्वर भद्रक जाजपुर कटक ढेंकानाल समेत नयागढ़ कंधमाल कोरापुट और मालकानगिरी रे वर्षार परिमाण सामान्य अधिक रही पारे। सेहिपरि 25 तारिख रे 11टी जिल्ला रे हालुका वर्षा हेबा नै आशंका करा जाउछि। तेबे 5टी जिल्ला रे घन कुहुड़ी हेबा नै आशंका रहिथिया बेले ए सबु जिल्ला को येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। तेबे यहाँ पर 26 तारिख रु 28 तारिख पर्यंत पाग सुखला रहिबो। तेबे शीत मध्य वर्षार जो आशंका रही है ओडिशावासी को अस्तव्यस्त करुछि। तेबे आगामी दिन में अपडेट जानिबा पई हम सहित जोड़ी रही था। से पर्यंत मु रहिली नमस्कार।